सभी पशु प्रेमी भाइयों को सुरेंद्र सिंह की तरफ से नमस्कार। दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल सागू डेयरी फार्म पर। दोस्तों, आज हम आपको एक बार फिर से एक बहुत बढ़िया मुर्रा नस्ल की भैंस दिखाएंगे। जो जानकारी आपको दें उससे पहले सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके साथ में लगे घंटी के बटन को भी दबा लें। भाइयों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरी देखें ताकि जो इस मुर्रा नस्ल की भैंस की जो टॉप क्वालिटी का मुर्रा पशुधन है इसके बारे में पूरी जानकारी हम आपको दे पाए, और जो इसके गुण है, जैसे इसके पीछे के रिकॉर्ड रहे हैं, उनको उनसे आपको अवगत करवा पाए। दोस्तों, ये मुर्रा भैंस है ब्लिंग डेयरी फार्म पे, या ब्लिंग मुर्रा फार्म आप कह सकते हैं। पंजाब के जिला फतेहगढ़ साहिब के गांव ऊंची रुड़की में है ये फार्म। और बलविंदर सिंह रुड़की जी काफी सालों से काफी अच्छी मेहनत कर रहे हैं मुर्रा के ऊपर। अपने वहां पे अपने बुल भी तैयार किए उन्होंने, हरियाणा से भैंसे लेके गए थे कई साल पहले। और ये जोटी है जो ये भी हरियाणा से ही गई हुई है, काफी अच्छी क्वालिटी की है ये भी। और साथ में अब अमनदीप भाई साहब भी अच्छी मेहनत के साथ, लगन के साथ काम कर रहे हैं मुर्रा के ऊपर। उन्होंने काफी अच्छे अपने बुल तैयार किए हैं, सूरवीर हुआ, महाबली हुआ, और उन बुलों की कटड़ियां भी तैयार की है। तो ये तो एक उनके फार्म की ख्याति है। और कई मेलों में उनके पशु, पंजाब के मेलों में लगभग हर साल विनर होते हैं, पहले दूसरे तीसरे स्थान पे हो चाहे। और ये जोटी है जो अभी तीसरे ब्याने वाली है जोटी भैंस, हम इसको कह सकते हैं। और ये हरियाणा से गई हुई है। हरियाणा का जो एक फेमस गांव है मुर्रा के ऊपर, कुंगड़ गांव, भिवानी डिस्ट्रिक्ट का, हरियाणा के जो माना जाता है खास भैंसें वहां पे मिलती है, सिंगवा में और कुंगड़ में खासकर। वैसे तो लगभग हरियाणा में सभी जगहों पर मिल जाती हैं वैसे अच्छी। वहां से कुंगड़ गांव से गई हुई है ये जोटी। और पहले ब्यांत में 19 किलो से प्लस दूध इसका उन्होंने तोल के जोटी खरीदी थी ये। और दूसरी बार में अमनदीप भाई ने बताया भाई हमारे पास इसने 24.5 किलो दूध बिल्कुल दिया है। और अभी तीसरी बार ब्याने वाली है, लगभग 2-3 दिन इसके ब्याने के टाइम तारीखों के हिसाब से बाकी है, चाहे डिलीवरी तो इसकी कभी भी हो जाए। वैसे भैंस के लग रहे हैं भाई 1-2 दिन तो ले सकती है भैंस, बाकी 2-3 दिन इसके बाकी है तारीखों के हिसाब से ब्याने के। और काफी अच्छी क्वालिटी की, अच्छे रिकॉर्ड की, अच्छी बनावट है भैंस की। और जो भैंस का नामकरण हुआ है ब्लिंग डेयरी फार्म पे, वो रानी नाम इस भैंस का रखा है। और अडर की क्वालिटी की अगर इसकी बात करूं तो मैं बिल्कुल बेजोड़ नमूना है ये। एक पीछे से पीठ देखिए भैंस की, और अडर आप देखिए, पानी पी रही है भैंस, आगे की तरफ थोड़ा झुकाव किया है। और जो पीछे अडर निकल के आया हुआ है, देखिए आप स्पेस देखो थनों के बीच में, जो आगे वाले और थनों, पीछे वाले थनों के बीच में जो एक स्पेस होना चाहिए असली मुर्रा की, तो वो स्पेस देखिए भैंस का। और अडर की बनावट काफी अच्छी है भैंस की, ज्यादा लटकता हुआ भी नहीं है और ज्यादा टाइट भी नहीं है। और जो थन है बिल्कुल अपने स्पेस पे, जितना स्पेस होना चाहिए एक मतलब पशु में, अच्छे पशु में, उतने स्पेस के ऊपर इसके थनों की क्वालिटी है। और अडर की बनावट है बिल्कुल ऊपर से लेके, मूत्र मार्ग से लेके नीचे की तक, आगे नाभि तक, नाभि को टच करता हुआ अडर है भैंस का। और एक मेन बात होती है भाई पतली चमड़ी, अडर की क्वालिटी, और साथ में सबसे बेस्ट जो पशु को सुंदरता में भी 4 चांद लगाती है और एक उसकी अलग छवि को उभार कर लाती है, वो उसकी पीठ की चौड़ाई होती है। पीठ की पड़तर आप देखिए जोटी कितनी बहुत ज्यादा बढ़िया है, वास्तव में बहुत बढ़िया पीठ है जोटी की। हाइट भी काफी अच्छी है। और सींग है जो एक मतलब जैसे अभी तीसरी बार ब्याने वाली है उस हिसाब से क्वालिटी के अच्छे है अपने जवानी के। इसके मतलब पहले दूसरे ब्यांतों में काफी अच्छे छोटे सींग रहे हैं, अब तीसरी बार ब्याने वाली है, तीसरी बार बच्चा जनने वाली है। और जो अडर की बनावट है इसकी सुप्रब क्वालिटी की हम इसको कह सकते हैं। और इससे एक उन्होंने अपना फार्म पे ब्रीडिंग कर रहे हैं, साथ में रानी भैंस से उन्होंने एक कटड़ा भी तैयार किया सूरवीर का। और भैंस मेलों में मिल्क ब्यूटी में प्रथम स्थान भी एक जगह पे हासिल इस भैंस ने किया हुआ है अपने मालिक का, और अपना नाम इसने रोशन किया है साथ में। अब जब भैंस रानी शो में लगी थी उस टाइम की इसकी वीडियो है ये। और काफी अच्छी क्वालिटी की भैंस अडर है, जो देखिए भैंस का ऊपर के आया हुआ है पीछे, तो थोड़ा सा उसमें कंपटीशन में दूध वगैरह रोका हुआ होता है, लेकिन वैसे भी भैंस अडर काफी अच्छे बनाती है। भाई ने कहा भाई जब भैंस पीक पे जाती है ना, अडर बहुत ज्यादा अच्छा कर लेती है भैंस।
और स्वभाव की भी बहुत ठंडी है भैंस। ब्लिंग फार्म पे काफ़ी अच्छा काम हो रहा मुर्रा के ऊपर, और हम काफ़ी दिनों पहले भी वीडियो दिखाते थे ब्लिंग फार्म की आपको, और अब भी दिखा रहे हैं। उम्मीद आप भाइयों को पसंद आएगी वीडियो।